हेलो स्टूडेंट, आज हमारी पोएम है शैल आई कंपेयर। ये दिस इज आवर फर्स्ट पोएम shall I compare them? In this poem, the poet compares his friend many other things, and at last the poet says his friend's beauty is permanent, but all things is short time. So let's begin our poem. Shall I compare thee to a summer's day? poet बोलता है shall I compare thee. डी का मतलब ये ट्रेडिशनल इंग्लिश में डी को क्या बोलते हैं? यू। डी और दाउ, इसका मतलब क्या होता है? यू। शैल आई कंपेयर यू टू ए समर्स डे। फर्स्ट लाइन कोई क्या कर रहा है? क्वेश्चन कर रहा है, क्या मैं तुम्हारी तुलना गर्मी के दिनों से करूं? शैल आई कंपेयर दी टू ए समर डे। दाउ आर मोर लवली एंड मोर टेम्परेट। दाउ यानी यू, दी और दाउ यानी यू। आर्ट का मतलब आर। यू आर मोर लवली यानी सुंदर, एंड मोर टेम्परेट, टेम्परेट यानी सहनशील। लेकिन तुम बहुत अधिक सुंदर और सहनशील हो। ये जो समर्स डे है ये इंग्लैंड में, क्योंकि वहाँ पर बर्फ वगैरह ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर जो गर्मी के दिन है उनको ज़्यादा अच्छा माना जाता है। इसलिए कोई इस पोएम में अपने दोस्त की तुलना एक गर्मी के दिनों से करता है। कोई इस पोएम में फर्स्ट में क्वेश्चन पुट अप करता है कि क्या मैं तुम्हारी तुलना गर्मी के दिनों से करूं, और फिर दूसरे क्वेश्चन में कहता है यू आर मोर लवली। मोर लवली किससे? समर्स डे से। तुम इससे ज्यादा सुंदर और सहनशील हो। रफ विंड्स डू सेव द डार्लिंग बर्ड्स ऑफ मई। रफ विंड्स यानी कर्कश चलने वाली हवाएं, कर्कश चलने वाली हवाएं, कर्कश या उबल हवा। चलने वाली हवाएं, हवाएं डू शेक, शेक यानी हिलाना, द डार्लिंग बर्ड्स ऑफ मई। मई के प्रिय फूलों को हिला देती है। मतलब ऊपर खावर या ऐसा ही में चलने वाली हवाएं मई में घूमने वाली जो कलियां है उनको, प्रिय कलियों को गिरा देती है। एंड समर्स लीव, हैज यानी हैज, हैज यानी ट्रेडिशनल इंग्लिश को क्या बोलते थे? इसे हैज, और वैसे हैज। समर्स लीव हैज आर टू शॉर्ट ए डेट। लीज यानी किसी चीज को किराए पर लेना, किसी चीज को किराए पर लेना। जो गर्मी है, लीज हैज आर टू शॉर्ट ए डेट, मतलब वो ऐसे आती है जैसे किसी चीज को हम लीज पर ले रहे हैं। शॉर्ट डेट यानी बहुत कम समय के लिए। समर्स है, गर्मी है, ये तो बहुत कम समय के लिए आती है, कम दिनों के लिए ही आती है, जैसे किसी चीज को किराए पर लेते हो। लेकिन तुम्हारी जो ब्यूटी है वो परमानेंट है। समटाइम टू हॉट द आई ऑफ हेवन शाइन। कभी कभार टू हॉट मतलब बहुत अधिक गर्म, द आई ऑफ हेवन शाइन है
आई ऑफ हेवन मतलब सूर्य, सन। आई ऑफ हेवन पर्सोनिफिकेशन, मानवीकरण, शाइन यानी चमकता है। कभी कभी जो सूर्य है वो बहुत तेजी से चमकता है। एंड ऑफन इज गोल्ड कॉम्प्लेक्शन डिम, और अक्सर क्या कर देता है, जो सुनहरे चेहरे रहते हैं उनको डिम यानी धुंधला कर देता है। कभी कभी जो सूर्य है, आई ऑफ हेवन है, बहुत तेजी से चमकता है और अक्सर जो गोल्ड कॉम्प्लेक्शन है उसको भी धुंधला कर देता है। एंड एवरी फ्लेयर समटाइम डिक्लाइन यानी पतन, पतन। पोएट बोलता है एंड एवरी फ्लेयर, प्रत्येक सुंदर चीज समटाइम डिक्लाइन, समय के साथ उसका पतन हो जाता है। तो इसमें जो कोई है वो क्या करता है, अपने जो दोस्त है उसकी सुंदरता की तुलना करता है और लास्ट में बोलता है कि हर चीज समय के साथ खत्म हो जाती है लेकिन उसके जो दोस्त की सुंदरता है वो हरदम इटर्नल रहेगी। तो एक बार इसे समझिए इंग्लिश में। शैल आई कंपेयर दी इज ए सोनेट एड्रेस टू द पोएट फ्रेंड and Penton, the Earl of Southampton. Shakespeare praised the beauty of his friend and claimed the immortality of his verse. The beauty of the poet's friends has been immortalized by the poet in this poem. In the opening line, the poet asked a question whether he should compare the beauty of his friend to a summer's day. जो इस लाइन में, इन द फर्स्ट लाइन द पोएट से दैट वेदर ही कंपेयर द ब्यूटी समर्स डे, बट सेकंड लाइन ही गिव अप द क्वेश्चन एंड से यू आर मोर लवली एंड मोर टेम्परेट। इन थर्ड लाइन द पोएट से रब वाइन टू सेव द डार्लिंग बर्ड्स ऑफ May and summer breeze has are too short a day. Sometimes to for the eye of heaven shine, and often is his gold complexion dim. And everywhere sometimes decline, but your beauty is immortal. Okay. अब इन पंक्तियों के बारे में मैं थोड़ा सा बताता हूँ। The poet compares the beauty of his friend. The poet compares the beauty of his friend. The poet compares the beauty of his friend. The poet compares the beauty. The poet compares the beauty, the beauty of his friend. The poet compares the beauty of his friend with the beauty of the summer.
with the beauty of the summer, with the beauty of the summer. The poet compares the beauty of his friend with the beauty of the summer. He finds that he finds that his friend is more mild and lovely. He finds that his friend more mild and lovely. Boga, he finds that his friend more mild and lovely in temper than the summer. In temper than the summer. There is no roughness in him. There is no roughness. There is no roughness. No roughness in him. Roughness मतलब कर्कशता. There is no roughness in him. His beauty is everlasting. His beauty is everlasting. His beauty is everlasting and not short-lived. And not short-lived. And not short-lived. The poet compares the beauty of his friend with the beauty of the summer. He finds that his friend more mild यानी मृदु and lovely in temper than the summer. There is no roughness in him. Roughness यानी कर्कशता. His beauty is everlasting and not short-lived. During summer, the sun sometimes is. During the summer, sometimes sun very hot, sometimes is extremely hot. Sometimes sun is extremely hot. Extremely hot. Sometimes extremely hot and disturbing. कभी कभी गर्मियों में जो सूर्य है वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम यानी बहुत ज़्यादा गर्म और डिस्टर्बिंग यानी परेशान करने वाला हो जाता है. It is often covered with the black clouds. It is often
covered with the black cloud. Black cloud. Black. It is often covered with the black cloud. There are no such thing. Black clouds. There are no such thing. No such things. There are no such things in his friend's beauty. There are no such things in his friend's beauty. It is often covered with the black cloud. जो सूर्य है कभी कभार बहुत ज्यादा तेज होता है और जो चेहरे हैं उनको भी धुंधला कर देता है और ये बादल है इनको ढक देते हैं। लेकिन पोएट क्या कहता है, देयर आर नो सच थिंग्स इन हिज फ्रेंड्स ब्यूटी। लेकिन जो उसका जो दोस्त है वो हरदम टेम्परेट और वाइल्ड रहता है, मतलब हरदम उसका स्वभाव मृदु और सहनशील है। वो सच थिंग्स मतलब इनकी तरह नहीं है कि जो परिस्थिति देख के अपने आप को चेंज कर ले, ऐसा मेरा फ्रेंड्स नहीं है। मेरे जो दोस्त है वो शॉर्ट लिव्ड नहीं है, उसकी जो ब्यूटी है वो इमॉर्टल है, अनश्वर है। तो कोई यही कहना चाहता है कि देयर आर नो सच थिंग्स इन हिज फ्रेंड्स ब्यूटी। इट इज प्लेजर गिविंग। इट इज pleasure giving. Pleasure giving. It is always clear. It is always clear. हरदम खुशी देता है, हरदम साफ रहता है। Everything beautiful in his world. Everything beauty in this world. Everything beauty in this world. Everything beautiful in this world loses its charm. Everything beautiful in this world loses its charm. Loses its charm by accident. By accident or in course of time, or in course of time. Okay friends,